इस बिल्डिंग में देखो मिस्त्री मालिक के बहुत सारे पैसे बचवा रहा है। ये मैं बहुत ही समझदार मिस्त्री मानता हूँ, क्योंकि इसने क्या किया है, ये जो बाउंड्री वॉल करी है ये करी है सिर्फ, और अंदर कोई वॉल नहीं करी है, जिससे क्या होगा मिट्टी को रोकने के लिए ये सपोर्ट मिल जाएगी, मिट्टी बाहर नहीं निकलेगी, मिट्टी इसके अंदर रहेगी। और अंदर जो है वो एक भराव इसको करके उसके बाद एक ईंट का रद्दा लगाएगा, उसके ऊपर ये कॉलम के ये बीम के ऊपर दीवार चलनी स्टार्ट हो जाएगी। इससे कम से कम भी 30-40 हज़ार ईंट आपकी बच जाएंगी। कोई